राम भाई सारे भाई स्वागत आपसे हमारे एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो। हाय गाइस, जैसे कि आप सबको पता ही है हमारे न्यूजीलैंड में लगने वाले 10 टायर। और गाइस आप सबको पता ही है हमारे न्यूजीलैंड में फ्रंट में लग गए हैं 3-3 टायर। और गाइस अब बारी है हमारे न्यूजीलैंड की बैक टायर लगने की। गाइस तो आज हमारे बुलडोजर में लग गए हैं 10 टायर। और गाइस आप सबको हमारे न्यूजीलैंड के 10 टायर देखे ना तो हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस ये देखिए हमारे न्यूजीलैंड के 10 टायर। गाइस तो आप सबको हमारे न्यूजीलैंड के टायर कैसे लगे आप कमेंट बॉक्स में बता देना। गाइस तो अब हम सबको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।